क्या आपको पता है कि अगर आप ज्यादा चीनी खाते हैं तो शरीर कुछ संकेत देने लगता है? पहला, बार बार थकान महसूस होना। दूसरा, चेहरे पर पिंपल्स और डलनेस। तीसरा, पेट पर चर्बी बढ़ना। चौथा, मीठे की और क्रेविंग बढ़ जाना। पांचवां, बार बार भूख लगना। छठा, मूड स्विंग्स और चिड़चिड़ापन। सातवां, नींद ठीक से ना आना। अगर इनमें से कोई भी साइन आप में है तो अब चीनी कम करने का वक्त है। आज से शुरुआत कीजिए और फर्क महसूस कीजिए। शुगर कम करें, पूस हेल्थ बूस्ट करें। सब्सक्राइब हीलोक वेलनेस फॉर डेली हेल्थ टिप्स।